स्टोरी टाइम एक खूबसूरत जंगल की गहराई में एक प्यारी सी हिरन रहती थी जिसका नाम ऊ था इसका जिस्म नरम और सफेद था और उसकी आंखें चमक रही थीं, जैसे दो झीलें बेला को जंगल की हर चीज से मोहब्बत थी दरख्तों की हरियाली दरिया का साफ पानी और परिंदों का मीठा गाना लेकिन फिर भी एक चीज थी जो बेला को बहुत याद आती थी और वो थी इसका अपना घर एक दिन बेला जब दरिया के किनारे टहल रही थी इसने एक छोटे से बोने को देखा जो दरख्तों के नीचे बैठा था इसका नाम ओलिवर था ओलिवर की लंबी सी दाढ़ी और छोटा सा जिस्म था और वो हमेशा मुस्कुराता रहता था वो अपनी छोटी सी कुल्हाड़ी के साथ लकड़ियाँ जमा कर रहा था जब ओलिवर ने बेला को देखा तो उसके चेहरे पर तश्वीश आ गई बेला क्या तुम ठीक हो तुम्हारा चेहरा गमगीन लग रहा है ओलिवर ने पूछा बेला ने एक लंबी सांस ली और कहा मैं अपने घर को बहुत याद करती हूँ यहाँ के दरख्त और पानी बहुत खूबसूरत हैं लेकिन मैं अपने घर की सुकूनत अपने ख़ानदान की मौजूदगी को बहुत याद करती हूँ ओलिवर ने सर हिलाया और उसके करीब बैठते हुए कहा मुझे भी अपनी छोटी सी झोंपड़ी की याद आती है जब मैं वहां बैठा होता हूं तो मुझे अपने वालदेन की आवाज़ें सुनाई देती हैं और वो दिन याद आते हैं जब हम सब साथ मिलकर हंसते थे बेला और ओलिवर दोनों खामोशी से बैठे रहे और जंगल की खामोशी में एक दूसरे का साथ दिया दिल की गहराइयों में एक अधोरपन था लेकिन फिर भी एक दूसरे की मौजूदगी ने उनके दिलों को सुकून बख्शा शायद हम अपने घरों को नहीं लूट सकते लेकिन हम एक दूसरे का साथ दे सकते हैं और यहाँ नए यादगार लम्हे बना सकते हैं ओलिवर ने कहा बेला ने मुस्कुराकर सर हिलाया हां और जब भी हमें अपने घरों की याद आए हम एक दूसरे के साथ बैठकर अपने दिलों का बोझ हल्का कर सकते हैं इसी दिन से बेला और ओलिवर जंगल की सैर करते रहे और जब भी उन्हें अपने घरों की याद आती वो एक दूसरे का साथ देते अपनी यादों को दिल में संभालते लेकिन एक दूसरे की दोस्ती में सुकून पाते और यूं दोनों ने सीखा कि घर सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि वो लोग हैं जिनके साथ आप अप अपना वक्त गुजारते हैं